કેમ છો બાળમિત્રો બાળમિત્રો સીટી પરીક્ષાની અંદર હિન્દી વિષયનો પણ સમાવેશ કરવામાં આવે છે તો ચાલો આજે આપણે હિન્દીના પ્રશ્નોનો મહાવરો કરી લઈએ પ્રશ્ન નંબર એક બસ મેં ટિકિટ કોણ દેતા હૈ ડ્રાઈવર કંડક્ટર મુસાફિર યાત્રી તો તરત આપણને ખબર પડે કે જવાબ આવશે કંડક્ટર પ્રશ્ન નંબર બે યાતાયાત કે મેં ટિકિટ કહા નહીં લગતા બસ માં તો લાગે વિમાનમાં લાગે બેલગાડીમાં ન લાગે એટલે જવાબ આવશે ક बस चलाने वाले को क्या कहते हैं कंडक्टर न कहवाई पायलट न कहवाई ड्राइवर और नाविक तो आवश्यक जवाब ड्राइवर सड़क पर नहीं चलने वाला यातायात का नाम बताइए जो सड़क पर नहीं चलता स्कूटर चलता है कार चलती है बस चलती है नौका नहीं चलती अरे जवाब अले बस पानी में चलने वाला साधन नाव ये तो सीधा जवाब आपने मिली जैसे आकाश में चलने वाला साधन कौन सा है आकाश में हेलीकॉप्टर बाकी ना से ये चलता नहीं દો વાહન કોણસા નહીં હે ઘણી વખત તમે બહુ ઉતાવળા થઈ જાઓ તો તમે સીધો સાયકલ દો પહિયા અને તરત આપણે શું કરી દઈએ ટીક કરી દઈએ પરંતુ અહીં શબ્દ આપ્યો છે નહીં હે નહીં હે એ શોધવાનું છે એટલે સાયકલ બે પૈડ્યા વાળું છે સ્કૂટર છે બાઇક છે તો કોણ નથી રીક્ષા કારણ કે એને ત્રણ પૈડા હોય છે તીન પહિયા વાહન કોણ સા હે તો રીક્ષા બિના ઈંધન છે ક્યાં ચાલતા હૈ पेट्रोल डीजल नहीं लगता ट्रेन में लगता है बस में लगता है कार में लगता है तांगा में नहीं लगता तुमने घोड़ो चलावे एट लगत नहीं अगर जो है बैलगाड़ी चलाने के लिए क्या आवश्यक है तो बैल बैल जरूरी है चलो जो ये अगला प्रश्न चौबीस को शब्दों में कैसे लिखा जाता है चौबीस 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 चोगी, चौबीस तो चौबीस ये शब्द साचो से ये आपरे लिख सके दुनिया का समानार्थी शब्द लिखना है એટલે એના જેવો શબ્દ તો જગત કારણ કે બાકી તો બધા અલગ છે નનહરાહી દુનિયા મેં શું શીખાયેગા પ્યારતા ચલન શીખાયેગા નનહરાહી દુનિયા મેં શું ગinne નહીં દેગા તો બમ નહીં દેગે બમ ગinne નહીં દેંગે એટલે બમ આવશે આગે કા વિલોમ શબ્દ વિલોમ એટલે વિરોધી શબ્દ આગે તો આગળ ન આવે અગલા ન આવે ઉપર ન આવે તો ક્યાં આવે પીછે આગે પીછે વિરોમ શબ્દ મળી ગયો વિનર્થવાલા

मनाई करवी ना पाड़ी तो मना करना बराबर छे नहीं है छे छे निषेध तो रोक ए पण पण छे मन न थाय ए अर्थ बताव तो बाकी बता अर्थ बतावतो बाकी सेम बतावे छे प्रश्न नंबर 23 बता बताइए वह जगह जहां पक्षी देखने के लिए रखे जाते हैं तो चिड़ियाघर पक्षी हमको देखने को मिलते हैं चलन का शब्द का अर्थ क्या होता है पैर नहीं होता सांस नहीं होता लक्ष्य नहीं होता आचरण होता है आचरण है, परिश्रम एकदम शब्द जोड़नी दृष्टि लंगूर का मुँह कैसा होता है काला याद रखो विदेशी पक्षी कौन सा था चतुर्मूर्ख हम किस पर सवारी नहीं कर सकते नहीं कर सकते घोड़ा पर कर सकते हाथी पर कर सकते ऊट पर कर सकते खरगोश पर नहीं कर सकते ले ए कचुए का गुजराती अर्थ काचबो तो का सरवाह के हाथ में क्या है लाठी गोवालनाथ में लाठी इनमें से कौन सा शब्द खोल शब्द का अर्थ नहीं है नहीं है कवच एनो अर्थ आवरण एनो अर्थ है बख्तरपण है कांच नहीं है गेंडे के नाक पर क्या होता है सिंह होता है ये जवाब आपने याद हो प्रश्न नंबर तेतीस चतुर्मूर्ख सबसे खलजीग पक्षी है छोटा तो लंबा मोटा बड़ा तो बड़ा है तालाब में मछलियाँ किस रंग की है रंग बिरंगी है गीता ने किसे पत्थर बताया था कछुआ का कारण के ढाल यानी खूब मजबूत आवे पत्थर जेवी मुझे पहचानिए मुझे एक लंबी सुंड है हाथी कारण के अनेज मोटी सुंड हो मैं हिंसक जानवर हूँ और दो पैर पर भी चल सकता हूँ तो बंदर बिल्ली शेर वहीं की तो हिंसक प्राणी से मतलब भाल बे पर शेर से हिंसक पर यह બે પગ ઉપર ચાલી શકતો નથી એટલે આવશે ભાલુ મેં પંખ ફેલા નાચતા હું મોર અમારે શરીર એક કા ખાના કરને કોને બારા ઘંટા ચાલો એ પ્રશ્ન કન્ફ્યુઝન વાળો છે આપણે એને પછી જોઈ લઈશું માનવ શરીર મેં કોણસે અંગ જીવનકાલ બનતે હૈ હવે નાક અમુક સમયે બંધ થતું હોય છે તો આ પ્રશ્ન આપણે બાકી રાખ્યો છે પ્રશ્ન નંબર એકતાલીસ દોસ્ત શબ્દ કા શબ્દ દોસ્ત એટલે મિત્ર खलजगिया में फल और सब्जियां है किसमें है टोकरी में रसोई घर में बहुत सारे खलजगिया होते हैं बर्तन वासन अपने गुजराती में वासन कहता हो ये प्रश्न नंबर चुम्वाली लड़का खलजगिया खा रहा है तो क्या खा रहा था खाना तो खाना अवश्य अगर जो है पिछतालीस प्रश्न रसोई घर में रसोई कौन बना रही है माता बना रही है बेसन में से बेसन से पकौड़े खलजगिया बनाए जाते हैं कैसे बनाया जाता है तलकर तेल में डालकर तलकर बनाए जाते हैं अल तलकर आएगा उबाल कर नहीं आएगा चेक कर नहीं आएगा भून कर नहीं आएगा गेहूं में से क्या नहीं बनता रोटी बनती है आटा बनता है आतू बनता है पकौड़े गेहूं में से नहीं बनते इसलिए पकौड़े जब से शायद कैसे बनाई जाती है उबाल कर उबाल कर आवे दादी माँ रसोईघर में क्या कर रहे हैं बैठे बैठे वर्तमान पत्र पढ़ पत रहे हैं ले पढ़ाई कर रहे हैं रसोई घर की खिड़की खिड़की में से क्या दिखाई देता है बादल गले लगना मुहावरे का अर्थ गले लगना यानी कि प्यार से मिलना आनंदित होना नहीं आवे भयभीत होना नहीं आवे गुस्सा होना नहीं आवे प्यार से मिलना इसे गले लगना कहते हैं राम और सीता कहाँ बैठे थे कुटिया के बाहर बैठे थे एट्लाटे शब्द याद रखो राम और सीता के पास लक्ष्मण क्या लेकर खड़े थे धनुष बाण लेकर खड़े थे भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को क्या शंका हुई उसने लगा कि वो लड़ने आ रहा है इसलिए वो धनुष बाण लेकर तैयार हो खड़े लेकिन वो तो राम को लेने आ रहा था भाई हो तो ऐसा તો પ્રશ્નો આપણે હિન્દીના કીધા છે તમે પણ સુંદર મજાના મહાવરા સાથેના આવા પ્રશ્નો યાદ રાખજો સિટીની અંદર દસ માર્કના હિન્દીના પ્રશ્નો આપણે આવશે